अगर आप फैन खरीदने वाले हो तो इन बातों का ध्यान जरूर देना। पहली बात, साइज ऑफ फैन। अगर आपका रूम 100 स्क्वायर फीट का है तो आप 3 फीट का फैन खरीदिए, लेकिन अगर आपका रूम 100 स्क्वायर फीट से 150 स्क्वायर फीट का है तो आप 3 फीट 6 इंच का फैन लीजिए, और अगर उससे भी बड़ा है तो आप 4 फीट का फैन ले सकते हैं। दूसरी बात, सीलिंग हाइट। फैन आपका 10 फीट की हाइट तक काफी अच्छी हवा देगा, और अगर आपका डबल साइज रूम है तो फैन लगाने का कोई भी फायदा नहीं है, उससे अच्छा आप वॉल फैन लगा लो। तीसरी बात, एनर्जी एफिशिएंसी। फैन सबके घर में पूरे टाइम चलता ही रहता है, तो मिनिमम 3 स्टार फैन तो लेना ही चाहिए, जिससे आपकी एनर्जी की बचत होगी। चौथी बात है लुक्स। 90% घरों में वो सफेद वाले फैन लगे रहते हैं जो बहुत ही ज्यादा गंदे दिखते हैं, पर आज के टाइम में ब्लैक कलर के फैन, वुडन फिनिश वाले फैन या फिर डेकोरेटिव फैन मार्केट में अवेलेबल है। और पांचवी बात, फॉलो स्टार कंस्ट्रक्शन फॉर मोर इंटीरियर टिप्स।